फ्लीट ऑपरेटर्स ने इस तरह के ट्रक्स को यूज में लाने की अपनी इंटरेस्ट जाहिर की है। और जाहिर सी बात है, अब भले ही इसकी कॉस्ट आम ट्रक के मुकाबले थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन अगर हम ऑपरेटिंग कॉस्ट को देखें तो डीजल ट्रक में आपको 30 रुपये खर्च करना पड़ता है हर 1 किलोमीटर के लिए, और वहीं इलेक्ट्रिक ट्रक में ये मात्र 10 रुपीज़ ही है फॉर एवरी किलोमीटर। तो 3 गुना पैसा तो हम यहीं पर सेव कर रहे हैं। इसके अलावा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पर आपको कई सारे टैक्स बेनिफिट मिल जाते हैं, कई सारे स्कीम्स भी इनफैक्ट लॉन्च किए गए हैं सरकार के द्वारा। सो एक बेहतरीन प्रॉफिट मार्जिन हमें इस तरह के व्हीकल्स में